हेलो नमस्कार। एक्चुअली सार आम सहित अच्छा जी अच्छा से कोलकाता अच्छा लो बैक पेन बहुत थिला सी हूँ प्रोलंग सिटिंग कर कंप्यूटर सामने बहुत समय बसिकी पेन बाहर केतटा सेसन सरीगला पचारे तुम केमती लगुच और नेक्स्ट सेसन को जीवा सर पहले जैसे पेन था अभी कैसा है सर? सर बहुत ही बढ़िया है क्योंकि पहले से जो दर्द जो था मेरे कमर से नीचे तक आ रहा था, कमर से नीचे तक जो जा रहा नीचे तक जो जा रहा था, तो अभी वो एकदम पूरा 90% कम हो गया है। ओके। और जो थोड़ा बहुत चलते हुए जो दिक्कत आता था तो अभी दिक्कत है नहीं। ठीक है, तो अभी तो मेरा नेक्स्ट सेशन फिर से लेने के लिए कोशिश करूँगा 3-4 महीने के अंदर आ सकूँ। ठीक है, अभी तो हेवी जितना है अभी 90% पूरा दर्द कम हो गया। अभी भी 2 सेशन बाकी है सर का। चलो अभी स्टार्ट करते हैं, मतलब ट्रीटमेंट करते हैं। सीधा सर जाए, सीधा लंबा सांस लीजिए सर, छोड़िए, रिलैक्स। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, रिलैक्स। ढीला छोड़िए। मेरी तरफ टर्न हो गई। लंबा सांस लीजिए। पहले जब आए तो पूरा टाइट था, कुछ भी मतलब सांस नहीं आ रहा। नहीं कुछ नहीं, दर्द भी बहुत होता था। कुछ सेशन लेने के बाद अभी पूरा फ्री हो गया, अच्छे से क्रैकिंग साउंड आ रहा है। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए से, रिलैक्स। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। सबसे ज़्यादा साउंड आया। लंबा सांस, रिलैक्स, रिलैक्स, रिलैक्स। थोड़ा सीधा सो जैसे, इस साइड टर्न हो जाए, हेड दिस साइड। थोड़ा नीचे जाइए, लंबा सांस लीजिए, थोड़ा खड़े हो जाइए, खड़े हो जाइए। ढीला छोड़िए, ढीला छोड़िए। फिर एल्बो फॉरवर्ड, आगे, फिर पीछे, रिलैक्स। सर अभी जो सेशन लेने के बाद अभी कैसा लग रहा है? एकदम बढ़िया, पूरा हल्का हो गया पूरा। सर जो भी हमारा वीडियो देख रहे हैं उनको क्या बोलेंगे, मतलब सजेस्ट करेंगे यानी हमारा क्लिनिक को आने के लिए? एकदम क्योंकि मैं कोलकाता से आया हूँ, अभी बहुत सारा सर्च करने के बाद आज, क्योंकि कोलकाता में नियर अबाउट है, लेकिन मुझे अच्छा लगा क्योंकि इधर जो सर के साथ बात हुआ, फुल्ली फ्रैंकली बात किए, सिस्टम क्यों हो रहा है, कैसे सही होगा, इसलिए जस्ट सर से बात करने के बाद मुझे ऐसा लगा कि इधर आने के बाद मुझे इस तकलीफ जो है इससे राहत मिलेगा। ओबियसली जो भी बैक पेन या कोई भी ऐसा सिस्टम, मतलब जो भी इशू होता है, इसके लिए मेरे ख्याल से कायरोप्रैक्टर जो थेरेपी है, इससे बढ़िया और कुछ है नहीं। क्योंकि मेडिसिन लेके हम लोग पूरा शरीर ख़त्म हो गए, और मेडिसिन जितना लेंगे उतने से क्या होगा, शरीर और भी ख़राब होता जाएगा। और फिजियोथेरेपी जो कायरोप्रैक्टर जो थेरेपी है अभी मॉडर्न टाइम, तो इससे अच्छा तो मेरे ख्याल से और कुछ नहीं हो सकता। थैंक यू सर। थैंक यू सर।